Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bless you, Jesus of Nazareth. Greetings to all of you in Jesus' wonderful name. Hallelujah. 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 We bless you, Lord. Hallelujah. We praise you. Glorify your name, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Thank you, Lord. Bless your name. Bless your name, Jesus of Nazareth. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus of Nazareth. Lord, we lift up your name. Lord, we glorify you. Lord, we magnify you. We sing your praise, Jesus of Nazareth. We sing your praise. We sing your praise. We sing your praise. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. We sing your praise, Lord. We magnify you, magnify you, magnify you. We bless your name, bless your name, bless your name. Jesus, we bless your name. Jesus, we bless your name, hallelujah. Lord Jesus, we praise your holy name. Hallelujah. हालेलुया आँखों में सपने तेरे सजाऊं दिल में मोहब्बत तेरी बसाऊं तेरी सलीब की अजमत बताऊं तेरी सलीब की अजमत बताऊं तेरा ही चर्चा करूं यसु तेरी पूजा करूं यसु तेरी पूजा करूं ये सु Yesu, Yesu, Yesu. Lord Jesus, Lord, we come before your presence. Through the blood that you shed, glorious blood, flawless blood, impeccably pure blood, blood without stains and spots, hallelujah, the life-giving blood, the ever-living, the breathing blood, the precious blood of Jesus. Thank you, Lord. Lord, I come under that blood. I bring my body, spirit, soul under that blood. I bring, Lord, this very broadcast, the very words that will proceed out of my mouth, Lord, under your blood, Lord. Under your blood, Lord, this telecast under your blood. Under your blood, Lord, I bring every body that will come under the voice of your servant, under the precious blood of the Lamb, under the glorious blood of the Lamb. Lord, open our hearts to receive your word. Open our eyes to see the wondrous things that are underlined in your word. Break your word. Shed the light, Lord. Teach us to worship. Teach us to draw nigh unto you. Lord, teach us to establish the ark of the covenant right on our hearts. Hallelujah. Thank you, Jesus. We bless you. We glorify you. In Jesus' name. Hallelujah. We've been meditating on the tent of David, the tabernacle of David. We studied from Amos chapter number 9, verse number 11, a glorious prophetic word, ki Parmeshwar kya kehta hai? Ki main ant ke dino mein दाऊद के गिरे हुए तंबू को खड़ा करूंगा. और फिर हमने पढ़ा नए नियम में परमेश्वर के चेले जब सबसे पहली बार यरूशलेम में इकट्ठा हुए
जब वो पूरी दुनिया में गए वचन लेके और यरूशलेम में इकट्ठा हुए, दैट इज़ कॉल्ड द जरूसलम काउंसिल। तो चेलों ने किन वचनों के ऊपर मनन किया? प्रेरितों के काम 15 अध्याय 15 और 16 वचन। प्लीज़ ये वचन कोई मार्क करता जाए, एक्ट्स ऑफ द अपोसल्स चैप्टर 15 वर्स नंबर 15 एंड 16। परमेश्वर के दासों को, भक्तों को मालूम था कि परमेश्वर इन अंत के दिनों में दाऊद के गिरे, ये भविष्यवाणी है। परमेश्वर ने ये नहीं कहा को खड़ा करूंगा, परमेश्वर ने यह भी नहीं कहा कि मूसा के खेमा को या तंबू को खड़ा करूंगा, परमेश्वर ने यह नहीं कहा कि गिबियन में जो टेम्पल थी उसे खड़ा करूंगा, या सुलेमान की मोरिया पहाड़ पे बनाई गई हैकल को दोबारा खड़ा करूंगा, या वो हैकल जो दोबारा बनाई गई जरूबाबिल, नहेमिया, एज़रा के द्वारा, या वो टेम्पल जिसे हेरोदेस ने इम्बेलिश किया। प्रभु ने कहा नहीं, मैं दाऊद के गिरे हुए तंबू को खड़ा करूंगा इन अंत के दिनों में। हालेलुया। भाई और बहनों, परमेश्वर दाऊद के तंबू को खड़ा कर रहा है। परमेश्वर किसी इंस्टीट्यूशनलाइज्ड रिलीजन को खड़ा नहीं कर रहा, इंसान की मैन मेड संस्थाओं को खड़ा नहीं कर रहा, जबकि भरमार है पृथ्वी पे मनुष्य की बनाई संस्थाएं, मनुष्य की बनाई डिनोमिनेशन, मनुष्य की अपने बनाए धर्मी जो सिस्टम है, रिलीजियस सिस्टम है, लेकिन परमेश्वर दाऊद के तंबू को खड़ा कर रहा है। मैंने बताया दाऊद के ऊपर 3 अभिषेक, राजा का किंगली अनॉइंटिंग, याजक का प्रीस्टली अनॉइंटिंग और नबी का प्रोफेरिक अनॉइंटिंग। दाऊद एक इनक्रेडिबल आदमी है। हम मनन करेंगे और गहरी बातों पे आज, उसी से आगे बढ़ेंगे। जब दाऊद पाप में गिरा, नथान नबी उसके पास आया, दाऊद बहुत हम्बल है। दाऊद ने अपने पाप को छिपाने की कोशिश की, अपने पाप को उराया, हित्ती के सिर पे मरने की कोशिश की, लेकिन दाऊद को मालूम हो गया कि यहोवा सब कुछ जानता है। उसी समय इतने बड़े राजा ने अपने आप को भूमि पे गिराया और पश्चाताप किया। दाऊद एक भेद जानता था, आपको मालूम, भजन संहिता 34 का 18 वचन। कुछ वचन हैं जो मैं चाहता हूँ आप मार्क करते जाएं। सबसे पहले भजन संहिता 34, साम 34 और उसका 18 वचन मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। साम 34 वर्स नंबर 18, क्या लिखता है यहाँ पे राजा दाऊद? द लॉर्ड इज क्लोज टू दोज हु आर ऑफ ए ब्रोकन हार्ट। राजा दाऊद को एक भेद पता लगा, यहोवा किनके संग रहता है? यहोवा उनके संग रहता है जिनका दिल टूटा है, ब्रोकन हार्ट। कमल में यीशु मसीह किनके लिए आया? यीशु मसीह ने जब नासरत में गया, उसे यशाया का स्क्रोल दिया गया, उसने स्क्रोल को खोला और पढ़ना शुरू किया आइजाया 60 से, और उसने कहा यहोवा का आत्मा, लूका 4 अध्याय में आप पाते हैं 4:18 से, उसने कहा यहोवा का आत्मा मेरे ऊपर है क्योंकि उसने मुझे अभिषेक किया है ताकि मैं कंगालों को सुसमाचार सुनाऊं और टूटे दिल वालों को, किन्हें? ब्रोकन हार्टेड। आपको मालूम, मैंने आपको बताया गिलाद की मरहम के विषय में, ये कहा जाता था कि गिलाद की मरहम टूटे दिल को जोड़ देती है अंदर से। गिलाद की मरहम है यीशु मसीह। परमेश्वर टूटे दिल वालों, परमेश्वर घमंड से भरे दिल वाले व्यक्ति के पास कभी नहीं रहता। परमेश्वर ऐसे जो बनावटी होते हैं ना, प्लास्टिक, इधर दिखावा इधर दिखावा, मेकअप, बाहरी अडंबर, चर्चों के अंदर बाहरी अडंबर दबा के भरे पड़े हैं, मिनिस्ट्रियों के अंदर दिखावा दबा के भरा पड़ा है। बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री सेवकाइयाँ, वो अपनी कॉस्मेटिक सर्जरी पे कितना खर्च करते हैं। परमेश्वर को ये कुछ नहीं चाहिए भाई और बहनों, बाहरी दिखा। मैं देखिए, मेरे हाथ में मैंने फ़ोन पकड़ा है और मैं फ़ोन पकड़ के सेवा कर रहा हूँ, कोई तामझाम नहीं है इतना बड़ा मेरे पास। परमेश्वर सरल, सीधी, साधारण चीजें चाहता है। लोग कितना उसको कॉस्मेटिक बना रहे हैं, कितना अडंबर बाहर से कर रहे हैं। राजा दाऊद कहता है परमेश्वर उनके पास है जिनका दिल टूटा है, एंड सेव सच एज अ क्रश्ड बाय सॉरो फॉर सिन, जो पाप के लिए रो रहे हैं।
परमेश्वर के आगे पश्चाताप कर रहे हैं और पाप से दूर रहते हैं और अंदर से क्रश किए गए हैं। और क्या लिखा है, एंड हम्बली एंड थरली पेंटेनेंट, जो पाप के लिए पश्चाताप किए हुए हैं और पश्चाताप भरे दिल में रहते हैं हर समय, हर दिन, गरूर में, घमंड में। दिख आपको मालूम, बहुत सारे सेवक, पास्टर, मिनिस्ट्रियां अपने इधर कंधों पे अपनी अचीवमेंट को बांध के घूमते हैं। हम कितने बड़े पास्टर हैं, कितनी बड़ी मिनिस्ट्री है, एशिया की सबसे बड़ी है, इतना हमने काम किया, इतनी चर्च बुला। प्रभु को नहीं चाहिए ये भैया, ये इतने लॉरल मेडल्स लेके मत जाइए उसके आगे। राजा दाऊद कहता है वो टूटे दिल वालों के, साम 51 में से मैं पढ़ता हूँ आपके लिए, 51 जबूर, ये राजा दाऊद का अंगीकार है। आज हम पाप करते हैं ना, हम छिपाते हैं, हम पर्दे में चाहते हैं प्रभु हमें क्षमा कर दे। राजा दाऊद क्यों यहोवा के दिल के मुआफिक है? राजा दाऊद ने अपने पाप का अंगीकार पूरे संसार के आगे किया। जितनी जनरेशन अभी आएंगी, जितनी चली गई, सब जानती हैं 51 भजन पढ़ के, साम 51 पढ़ के राजा दाऊद का अंगीकार क्या कहता है, फॉर यू डिलाइट नॉट इन सेक्रीफाइस। राजा दाऊद को यह पता लग गया कि इसराइली लोग बनावटी सेक्रीफाइस देते हैं, बनावटी कुर्बानियाँ देते हैं, बनावटी सारे रिचुअल करते हैं, ट्रेडिशन, रिचुअल, धर्म के सारे अडंबर, सारे काम बनावटी तौर पे करते हैं। राजा दाऊद ये जान गया। राजा दाऊद क्या कहता है 16 वचन में, यू फॉर यू डिलाइट नॉट इन सेक्रीफाइस और एल्स आई वुड गिव इट। राजा दाऊद इतना धनी व्यक्ति है, राजा है, जबकि बहुत गरीब था पहले, वो कहता है तूने मुझे उठाया। वो बहुत कुर्बानियाँ यहोवा को दे सकता है, लेकिन वो जानता है कि यहोवा को कुर्बानियाँ नहीं चाहिए। यू फाइंड नो प्लेजर इन बर्नट ऑफरिंग। पहला सैमुएल 15:22 में क्या लिखा है, आज्ञा मानना कुर्बानियाँ चढ़ाने से बेहतर है। राजा दाऊद जान गया कि परमेश्वर को प्लेजर नहीं है बर्नट ऑफरिंग में। यहोवा यशाया नबी के द्वारा कहता है, क्या मैं तुम्हारे सांडों का लहू पीऊँ? फिर राजा दाऊद क्या कहता है, राजा दाऊद कहता है माई सेक्रीफाइस, द सेक्रीफाइस एक्सेप्टेबल टू गॉड इज ए ब्रोकन स्पिरिट। टूटी आत्मा कुर्बानी है यहोवा के आगे। When your heart is broken, you are crushed, and you move in a very humble frame of mind, and you are very lowly inside, and your whole being is penitent before God, that is when you become a pleasing aroma before the Almighty. When you put up a show, जब आप एक बड़ा शो करते हैं, अडंबर दिखाते हैं, बहुत बनावट बना के अपनी सेवकाई, मिनिस्ट्री प्रभु के आगे दिखाते हैं, वो आपको एक्सेप्ट नहीं करता। क्या कहता है यहाँ पे, माई सेक्रीफाइस, द सेक्रीफाइस एक्सेप्टेबल टू गॉड इज ए ब्रोकन स्पिरिट, ए ब्रोकन एंड अ कंट्राइट हार्ट, टूटा हुआ और खाली दिल। लोगों के पास नहीं है ये, लोगों के दिल भरे। हम तो इतने बड़े पास्टर हैं, इतनी अचीवमेंट है हमारी, एशिया के सबसे बड़े, इतनी हमारी चर्च है, हम तो 30,000 के आगे खड़े होकर प्रचार करते हैं, तुम तो 20 लोगों को सुनाते हो। पुलिस तो हमारी है, एडमिनिस्ट्रेशन हमारी है, सरकार हमारी सुनती है। क्या बात कर रहा है तू भाई, तू यहोवा को नहीं जानता, यहोवा नहीं है तेरे साथ, तू घमंड से भरा है, यहोवा तेरे पास आएगा भी नहीं। हालेलुया, यहोवा रहता है टूटे दिल वालों के पास, और यहोवा रहता है जिनकी आत्मा बिखरी है अंदर से, उनके संग रहता है। लिखा है ब्रोकन डाउन विद सारो फॉर सिन एंड हम्बली एंड थर्ली पेनिटेंट, जो अंदर से टूटे हुए हैं और परमेश्वर के तालिब हैं, भूखे हैं, मुश्ताक हैं, जिन्हें बाहरी बनावट से, दिखावे से, अडंबर से कुछ लेना देना नहीं, जो अपना जोर लगा के अपनी सेवकाई खड़ी नहीं करना चाहते बनावटी चीज़ों के द्वारा, दिखावे से, प्रमोशन से, तरक्की से, अपनी भुजाओं का जोर लगा के अपने आप को ऊंचा नहीं करना चाहते वो, बल्कि छिपे रहना चाहते हैं मसीह में। राजा दाऊद बड़ी गहरी बातें प्रभु की जानता है, इसीलिए राजा दाऊद परमेश्वर के दिल के मुआफिक व्यक्ति है। मैं बताना चाहता हूँ राजा दाऊद के चरित्र की कुछ बातें। भजन 40 का 6 वचन जल्दी से पढ़ें, सेक्रीफाइस एंड ऑफरिंग यू डू नॉट डिज़ायर नॉर हैव यू डिलाइट इन देम, यू हैव गिवन मी द कैपेसिटी टू हियर एंड ओबे। क्या कहता है जबूर 40 के 6 वचन में राजा दाऊद, हे परमेश्वर तू होम बलि मेल मलि नहीं चाहता, तूने मुझे तेरी आवाज़ सुनने, मेरे कान खोले हैं,
ताकि मैं तेरी आवाज़ सुनूं और तेरी आज्ञा मानूं, तेरे लॉ को, तेरी व्यवस्था को मानूं। मो और तेरे लिए होम बलि, कुर्बानियाँ, बाहरी अडंबर करने से कहीं बेहतर खिदमत तेरी मैं करूं। और क्या लिखा, ऑफरिंग एंड सिन ऑफरिंग विच यू डू नॉट रिक्वायर, तुझे वो नहीं चाहिए। परमेश्वर आपके दिल को चाहता है, आप उसे और चीज़ें देते हो। अब अगर आप पढ़ेंगे 107 भजन, उसका 22 वचन, 107 मैं पढ़ना चाहता हूँ, ये रेफरेंसेस 107 जबूर, उसका 22 वचन आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ, सुनिए। साम 107 एंड वर्स नंबर 22, सुनिए प्रभु क्या कह रहा है। हालेलुया, प्रभु क्या कह रहा है, एंड लेट देम सेक्रीफाइस द सेक्रीफाइस ऑफ थैंक्स गिविंग एंड रिहर्स इज डीड्स बिफोर द शाउट्स ऑफ जॉय एंड सिंगिंग। यहोवा के बड़े बड़े कामों का वर्णन करो, यहोवा के लिए जय जयकार करो, यहोवा के लिए गीत गाओ, चिल्लाओ, नाचो उसके लिए, सरल और सादे बन के। हालेलुया। और 141 साम 141 साम 141 प्लीज कोई टाइप भी करता जाए इन रेफरेंसेस को, ये आपके बाद में काम आएंगे अध्ययन के लिए। साम 141 एंड वर्ड्स नंबर 2 सुनिए। लेट माय प्रेयर बी सेट फोर्थ एज इनसेंस बिफोर यू। राजा दाऊद कहता है, परमेश्वर मेरी दुआ खुशबू नुमा धूप हो जाए, इनसेंस हो जाए बिफोर यू, लिफ्टिंग अप ऑफ माय हैंड्स एज इवनिंग सेक्रीफाइस, मेरे हाथ उठाना शाम की कुर्बानी हो जाए। भजन 40 का 7 और 8 वचन भी पढ़ लीजिएगा। राजा दाऊद जान गया कि अगर कुर्बानियां दी जाएं बकरों, छत्रों, मेमनों की, दिल यहोवा की ओर ना हो, दिल उसका भूखा ना हो, प्यासा ना हो, तो सब कुछ बेकार है। लेकिन अगर दिल के अंदर किंगडम है, आपको मालूम ये इधर है, ये ऐत का संदूक, इन द हार्ट, ये इसके ऊपर बैठता आके यहोवा, यीशु नासरी का जलाल इसके ऊपर जो लहू है ना, ऐसे उसके ऊपर आके साया करता है, ये इधर चाहिए। हालेलुया। राजा दाऊद परमेश्वर के ऐद के संदूक से क्यों प्यार करता था? इस ऐद का संदूक अगर इसके ऊपर यीशु मसीह विराजमान नहीं है तो इसकी कोई वैल्यू नहीं है। अगर इसके ऊपर चरब भी बैठ जाएं, यीशु मसीह ना आए, तो भी इसकी कोई वैल्यू नहीं है। राजा दाऊद को मालूम है इसके ऊपर यहोवा विराजमान है, इसके ऊपर खुदावंद यीशु मसीह की हजूरी है। तो अमीनादाब के घर में पड़ा था 20 साल, कितने साल, 20 साल। और उस समय कौन राज्य कर रहा था इज़राइल पे? शाऊल। शाऊल को खुदावंद की हजूरी से कुछ लेना देना नहीं था। शाऊल अपना राज्य बढ़ा रहा था, अपना राज्य चलाता था। शाऊल को पावर चाहिए थी, शाऊल को थ्रोन चाहिए था, गद्दी चाहिए थी, सिंहासन चाहिए था, शाऊल को राजपाट चाहिए था, धन दौलत चाहिए था, शाऊल को लग्जूरियस लाइफ चाहिए थी, राजा की शाही जीवन चाहिए था। शाऊल को यहोवा नहीं चाहिए था। आपको मालूम, एक वचन पढ़ें जल्दी से, एक वचन जल्दी से निकालें, पहला सैमुएल उसका 22 अध्याय प्लीज़ मार्क कीजिए, पहला सैमुएल उसका 22 अध्याय, फर्स्ट सैमुएल चैप्टर नंबर 22, पहला सैमुएल उसका 22 अध्याय। हालेलुया, मिल गया आपको, और मैं चाहता हूँ आप पढ़िए पहला सैमुएल उसका 22 अध्याय, और उसका दूसरा वचन मैं आपके लिए पढ़ता हूँ, फर्स्ट सैमुएल चैप्टर नंबर 22 वर्स नंबर 2, सुने क्या लिखा है। ये शाऊल के राज्य के दौरान इसराइल के लोगों का हाल है। क्या हाल है जब शाऊल जैसा राजा राज कर रहा है? सुने, पहला सैमुएल 22 का 2, एंड एवरी वन इन डिस्ट्रेस और इन डेट। राजा शाऊल के समय हर इंसान मुसीबत में है, डिप्रेशन में है, तंगी में है। राजा दाऊद के समय हर इसराइली कर्जे के नीचे दबा हुआ है, एंड और डिसकंटेंटेड, और हर एक व्यक्ति जो है वो खुश नहीं है, हर एक व्यक्ति क्रोध से भरा, आक्रोश से भरा है, हर एक व्यक्ति कर्जे के नीचे दबा हुआ है जब शाऊल राज कर रहा है, क्योंकि शाऊल केवल राज्य चलाना चाहता है, राजपाट चलाना। आज भी बहुत सारे लोग चर्च के अंदर अपना कारोबार चलाना चाहते हैं, उन्हें
ये स्वरूपों पे जो विराजमान है यहोवा, उसकी हुजूरी की खोज नहीं है, उसकी प्रेजेंस की खोज नहीं है, उसकी चाहत नहीं है, उसके भूखे नहीं है, उसके प्यासे नहीं है, उसकी हजूरी नहीं चाहते। वो अपना शासन, अपनी सत्ता चला रहे हैं चर्च के अंदर। शाऊल भी ऐसे चला रहा था। इसके बगैर, यहोवा के बगैर हमारा जीवन निष्फल है। यहोवा के बगैर हमारे जीवन में कोई रंग नहीं है। यहोवा हमारी ज़िंदगी का राग है, यहोवा हमारे जीवन का नगमा है, यहोवा हमारी ज़िंदगियों का धुरा है, एक्सल है। यहोवा हालेलुया हमारी ज़िंदगी की शादमानी है, यहोवा हमारी ज़िंदगी की खुशी है। खुदावंत के बगैर ज़िंदगी मत गुजारिए, खुदावंत के बगैर जीवन प्लान मत कीजिए, खुदावंत के बगैर अपनी ज़िंदगी का कोई एजेंडा मत बनाइए। ढूंढिए करूबों पे विराजमान यहोवा की हजूरी को, इस उसकी हजूरी के पीछे भागिए, उसकी हजूरी के तालिब और मुश्ताक बन जाइए, प्यासे बन जाइए उसकी हजूरी के। हालेलुया, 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 जैसे हिरनी। हालेलुया, यरदा की जमी से गाऊंगा, कोहे मिजगार से गाऊंगा, गहराओं से गहराओं तक, गहराओं से गहराओं तक, रात और दिन होगा तेरा करम, मैं गीत दुआ के गाऊंगा, वो मुझ पे करे अपनी रहमत, है मेरी बस ये आरजू, है मेरी बस ये आरजू, मेरी रूह, मेरी रूह खुदा की प्यासी है, मेरी रूह, मेरी रूह यस्सु की प्यासी है, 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 मेरी रूह। हालेलुया, हालेलुया। दाऊद खुदावंत का प्यासा है, शाऊल खुदावंत का खोजी नहीं है। शाऊल को राज्य चाहिए, गद्दी चाहिए, पावर चाहिए, ग्लोरी चाहिए, महिमा चाहिए, संसारिक चीज़ें चाहिए। लेकिन भाई और बहनों, दाऊद जब राजा बना, आपको मालूम सबसे पहला काम क्या किया उसने? उसने कहा, इज़राइली बुज़ुर्गों को, याजकों को इकट्ठा किया, उसने कहा, आओ हम हमारे खुदावंद के ऐत के संदूक को लेकर आएं, क्योंकि शाऊल के दिनों में हमारा खुदावंद हमारे बीच में नहीं रहा। क्यों दाऊद खुदावंद के दिल के मुआफिक है? उसे गद्दी नहीं चाहिए, उसे राज्य नहीं चाहिए, उसे धन दौलत नहीं चाहिए, उसे यश नहीं चाहिए, उसे चाहिए जो इन करूबों पे विराजमान है। आप किसे ढूंढते हैं दुनिया में? बड़ा मीन बड़ी बरकतें, गाड़ी, बंगला, वीजे लगेंगे, ये ढूंढ रहे हैं आप? ये कूड़ा करकट है, ये फ्री में मिलेगा सेंत मेत में। जो इस पे विराजमान है उसको ढूंढिए, वो आपको सच्ची तसल्ली दे सकता है, आपके अंदर की गहराइयों को सच्ची खुशी से वही भर सकता है। ये जो बड़ा मीन बड़ी बरकत वाला बिजनेस है, ये नहीं भर सकता। सब कुछ इकट्ठा कर लें, आप अंदर से प्यासे ही रहेंगे, भूखे ही रहेंगे, जब तक जो इस पे विराजमान है, लश्करां दा खुदा। हालेलुया, ठिकाना तेरा मैनू चंगा लगा है, खुदावंदा तू लश्करां दा खुदा है, खुदावंदा तू
लश्करा दा खुदा है, वो इस पे विराजमान होता है। हालेलुया, हालेलुया। आपको मालूम दाऊद ने इमीडिएटली फैसला लिया कि अमीनादाब के घर से याद का संदूक लाया जाए, क्योंकि इसराइल कर्जे में दबा रहा, इसराइल दुखों और मुसीबतों से भरा रहा, इसराइल में पारिवारिक कलेश, सामाजिक कलेश भरे रहे जब तक शाऊल राज्य करता रहा। क्योंकि भाइयों और बहनों, ऐद का संदूक नहीं था इसराइल में, यहोवा की प्रस्तिश नहीं होती थी, कोई याजक कोई लावी यहोवा के घर में कुर्बानियाँ नहीं चढ़ाता था, यहोवा के हजूर में राग नगमे नहीं गाजे गाए जाते थे, यहोवा की प्रस्तिश नहीं होती थी। इसलिए इसराइल सूख गया, इसलिए इसराइल की गरिमा चली गई, इसलिए इसराइल से महिमा चली गई, इसलिए इसराइल में बल नहीं था, शक्ति नहीं थी, इसलिए इसराइल में यहोवा की कृपा नहीं थी, अनुग्रह नहीं था, पवित्र आत्मा की हजूरी नहीं थी, इसलिए वो कर्जे नीचे दबे थे, इसलिए वो डिस्ट्रेस्ड थे, इसलिए डिसग्रंटल्ड थे, कलाम में लिखा लोग। लेकिन दाऊद क्या करता है आपको मालूम, ओबेद इदोम जो गितीत का है उसके घर में ऐद का संदूक था। पहला इतिहास 13:14 पढ़िएगा, फर्स्ट क्रॉनिकल्स चैप्टर 13:14। ओबेद इदोम के विषय में मैं बाद में आपको बताऊंगा। ये ऐसा बंदा था ओबेद इदोम, ऐद के संदूक के इर्द गिर्द ये इसकी बेटियां, इसके बेटे, इसकी बीवी नाचते थे, खुदावंद की आराधना करते थे, इसके घर में बम्पर छप्पड़ फाड़ के बरकतें बरसाई यहोवा ने, क्योंकि ये बंदा इस ऐद के संदूक से प्यार करता था। ओबेद इदोम द गितीत, 1 Samuel 13:14 पढ़ लीजिए, मैं फिर इसके ऊपर आपको वचन दूंगा। ओबेद इदोम, ओबेद इदोम के घर से राजा दाऊद ऐद के संदूक को लिए चला है। पहले राजा दाऊद ने गलती की, जैसे फलिश्ती ऐद के संदूक को ले गए थे गड्ढे के ऊपर, वैसे ही राजा दाऊद भी गड्ढे के ऊपर ऐद के संदूक को ले आया। उसने याजकों से लावियों से पूछा नहीं, उसने यहोवा की व्यवस्था में से खोजा नहीं। ऐद का संदूक भाइयों और बहनों गड्ढे गड्ढियों पर नहीं आता। कैसे आता है? तुरियां फूकी जा रही हैं, दस्तार के बाजे नरसिंगे बजाए जा रहे हैं, लावियों के कंधे पे, परमेश्वर के पवित्र लोगों के कंधे पे आता है ऐद का संदूक। मैं देख रहा हूं बहुत सारे लोग कह रहे थे जी फलाने बॉलीवुड के सिंगर ने मसीह गाना गाया, ढमकाने ने गाया, तो बहुत लोग प्रभु में आ जाएंगे। ऐसा नहीं होता कभी भी। यहोवा कि ऐद के संदूक को यहोवा के मसा किए लोग उठाते हैं। यहोवा की हजूरी जिनको उसने मसा किया उनके द्वारा आती है, जिनको उसने अलग किया है, कॉन्सिक्रेट किया, सेट अपार्ट लोग हैं यहोवा के लिए, मसा किए गए लोग हैं, उनके गाने से, उनकी परस्तिश करने से, उनके यहोवा के पवित्र कामों को करने से बरकतें उतरती हैं। ये लावियों के कंधे पे आता है ऐद का संदूक। तो राजा दाऊद अब की बार सही ढंग से ऐद के संदूक को ला रहा है। अब सुनिएगा ध्यान से, मैंने ज्योग्राफी स्टडी की है। ये ओबेद इदोम के घर से लेके सियोन पर्वत तक, जहाँ पे राजा दाऊद यहोवा की, यहोवा के ऐद के संदूक के लिए तंबू बनाता है राजा दाऊद, सिर्फ इसके लिए। आपको मालूम दाऊद क्यों स्पेशल व्यक्ति है, यहोवा के दिल के मुआफिक है? दाऊद यहोवा के भेद देखता है, उसको यहोवा स्वर्ग के भेद दिखाता है, गुप्त बातें दिखाता है जो किसी को नहीं मालूम। परमेश्वर के ऐद के इस संदूक को अकेला नहीं रखा जा सकता, इसको साधारण व्यक्ति हैंडल नहीं कर सकते, ये लोगों की आंखों के आगे नहीं आ सकता, ये पर्दे के पीछे रहता है हमेशा। इसे केवल एक बंदा देखता है साल में एक बार, वो इस्राएली कौम का महायाजक। वो महायाजक भी इस ऐद के संदूक के पास अगर गया बिना लहू के तो मारा जाएगा। उसको अपने पाप के प्रायश्चित के लिए बैल का लहू लेके जाना पड़ता है, बुल्स ब्लड, वो बैल का लहू ले जाता ताकि यहोवा उसे ना मारे, और इसराइली कौम के पाप ढांकने के लिए बकरे का लहू लेके जाता है योम किपुर के दिन, और यहां पे लहू उंडेला जाता है। मैंने आपको बताया बैत शिमेश के लोगों ने ढक्कन खोल दिया, ये ढक्कन खुल जाता है, और जब ढक्कन हटा दिया उन्होंने 50,070 लोग मर गए थे, क्योंकि ये इस ढक्कन के ऊपर लहू है। लहू के द्वारा ही आप बचाए जा सकते हो, आप यहोवा के सन्मुख बगैर लहू के नहीं जा सकते। मैं अपनी खूबी से, अपनी लियाकत से, अपनी तालीम, अपने इलम, अपने ज्ञान से यहोवा के सामने नहीं जा सकता अपने घमंड के कारण, मैं मर जाऊंगा। केवल यीशु मसीह के लहू के द्वारा, केवल यीशु के लहू में लिपट के, केवल यीशु मसीह के लहू के प्रायश्चित के द्वारा मैं यहोवा की हजूरी में जा सकता हूँ। हालेलुया। तो ये 18 किलोमीटर, 18 मील की जर्नी है।
हिसाब लगाइए, 10 मील के लगभग 16.5 किलोमीटर बनते हैं। हिसाब लगा लीजिए, ये लगभग 30 किलोमीटर की जर्नी है। राजा दाऊद ऐद के संदूक को ऐसे लेके जा रहा है लावियों के कंधे पे जश्न के साथ, और राजा दाऊद ऐद के संदूक के आगे नाच रहा है इफोद पहन के। इफोद केवल याजक पहन सकते थे। राजा दाऊद ने हजूरी की रोटियां भी खाई हैं जो केवल याजक खा सकते थे, क्योंकि राजा दाऊद यहोवा के दिल के मुआफिक है, यहोवा का खास चुनिंदा तालिब है, उसके ऊपर खास विशेष अनुग्रह है। वो यीशु मसीह का प्रोटोटाइप है, यीशु मसीह की तस्वीर है। वो राजा है, वो याजक है और वो नबी है। हालेलुया। तो सुनिए भाई और बहनों, मैं आपको कुछ अद्भुत बातें बताता हूँ। ये 18 मील की जर्नी है, और राजा दाऊद कितना प्यार करता है यहोवा के ऐद के संदूक से। वो गद्दी पे नहीं बैठना चाहता राजा बन के, वो राजपाट के सुख नहीं भोगना चाहता, वो यहोवा के बगैर कुछ नहीं करना चाहता। राजा दाऊद कहता, पहले मेरा यहोवा परमेश्वर के ऐद के संदूक को लेकर आए और हम उसकी इबादत करें, परस्तिश करें। शाऊल ने यह काम नहीं किया। शाऊल अपने बाप की गधियों की खोज कर रहा था और जिंदगी भर गधे खोजे उसने। अगर आप लोहा लंगड़ संसारिक चीजें ही खोज रहे हो अपने जीवन में, मसीह का नाम इस्तेमाल करके एक और बंगला, एक और गाड़ी, थोड़ा और रियल एस्टेट और थोड़ा गोल्ड, और जो पादरी सिखा रहे हैं ना कैसे अमीर होना है, ये झूठे पादरी पंजाब में सिखा रहे हैं, हाउ टू बिकम रिच, हाउ टू इन्वेस्ट इन गोल्ड, हाउ टू इन्वेस्ट इन रियल एस्टेट, ये फ्रॉड लोग हैं जो यहोवा के मार्ग, यहोवा की विधियों को नहीं जानते। मैं ये सच्चा कलाम सुनाता हूं और ये चुभता है लोगों को, जो झूठे मसीह हैं ना उनको चुभता है ये सच्चा कलाम, और यहोवा मुझे कहता है ये चुभना ही चाहिए इन्हें। हालेलुया। जो बड़ा मीन बड़ी बरकतें संसार के लोहा लंगड़ के पीछे भागते हैं। राजा दाऊद को मालूम है असली खजाना ये है। राजा दाऊद को सिंहासन बैठ के राजा बन के राज नहीं करना है, पावर को अपनी एक्सरसाइज नहीं करना है, दिखावा नहीं करना है कि मैं कितना बड़ा राजा हूं। राजा दाऊद को चाहिए यहोवा की हुजूरी। तो राजा, हालेलुया हालेलुया, आप सबको सुनाई दे रहा है? कैन यू ऑल सी मी? हालेलुया, प्लीज हालेलुया टाइप कीजिए अगर आप सबको सुनाई दे रहा है। हालेलुया, थैंक यू जीसस, हालेलुया। भाई और बहनों सुने ध्यान से, बहुत अद्भुत बात बताने जा रहा हूं आपको। ओबेद इदोम गितीत के घर से लेके सियोन पहाड़, जहां पे राजा दाऊद तंबू लगा रहा है, यहोवा का डेरा बना रहा है, वहां ओबेद इदोम के घर से लेके सियोन पर्वत 18 मील की जर्नी है, लगभग 30 किलोमीटर। पढ़िए एक वचन जल्दी से, एक अद्भुत वचन दे रहा हूं आपको। पहला सैमुएल उसका 6 अध्याय निकालिए जल्दी से। पहला सैमुएल 6 अध्याय, पहला सैमुएल 6 अध्याय और 11 वचन से सुने। पहला सैमुएल 6:11 से, पहला सैमुएल 6:11 से, सॉरी दिस इज नॉट फर्स्ट सैमुएल, वन सेकेंड, एक सेकेंड जरा होल्ड कीजिए। हालेलुया, सुनिए आप पढ़िए। पढ़िए इसका सेकेंड सैमुएल, दूसरा सैमुएल, प्लीज टाइप करते जाइए ये वचन। दूसरा सैमुएल उसका 6 अध्याय और उसका 11 वचन सुनिए। दूसरा सैमुएल 6 अध्याय और उसका 11 वचन से मैं पढ़ता हूँ आपके लिए। दूसरा सैमुएल 6:11 से, मार्क करते जाइए प्लीज। दूसरा सैमुएल 6:11 में लिखा है, एंड द आर्क ऑफ द लॉर्ड रिमेन्ड इन द हाउस ऑफ ओबेद इदोम द गितीत फॉर 3 मंथ्स, एंड द लॉर्ड ब्लेस्ड ओबेद इदोम एंड हिज हाउस होल्ड।
ओबेद, इदोम, और नहीं, पहला सैमुअल 6:11 नहीं भाई रॉबी जॉन, दूसरा सैमुअल 6:11-12-13, दूसरा सैमुअल 6:11-12-13 सुने, पहला सैमुअल 6, दूसरा सैमुअल 6:11 में लिखा, ओबेद इदोम को बम्पर ब्लेसिंग मिली, ओबेद इदोम वॉज ब्लेस्ड टू द मैक्स। किसने ब्लेस किया उसको? हजूरी ने। हजूरी में आ जाएगी, ब्लेसिंग आ जाएगी, इसे ढूंढिए हजूरी को। आप पानी खरीदते हो, तेल खरीदते हो, कपड़े खरीदते हो, आप टूने टोटकों की ओर क्यों जाते हो? हाँ, ये हजूरी आपके घर में आ जाए, छप्पड़ फट के बरकतें आने लगेंगी। तो इसके पीछे जाइए ना, बरकतों के पीछे क्यों जाते हो? लोहे लंगड़ के पीछे क्यों भागते हो? इसके पीछे भागिए। ओबेद इदोम संसारिक चीज़ों के पीछे नहीं गया, इसके पीछे गया। जो सेवकाइयाँ आपको ये सिखाती हैं वो सच्ची सेवकाइयाँ हैं, कि यहोवा की हजूरी के भूखे प्यासे बन जाओ, यहोवा की हजूरी के पीछे भागो। गोल्ड के नहीं, रियल एस्टेट के नहीं, बाड़ी गाड़ी बंगला के नहीं, बड़ा मीन बड़ी बरकत के नहीं, इसके। वो सच्ची सेवकाइयाँ हैं, वो सच्चे खुदा के खादम है। ओबेद इदोम के घर में था ऐद का संदूक, बम्पर ब्लेसिंग मिली उसको, हालेलुया। ओबेद इदोम नाचता था, उसका परिवार ऐद के संदूक के इर्द गिर्द परस्तिश करते थे यहोवा की। और क्या लिखा है 12 वचन, एंड इट वॉज टोल्ड किंग डेविड द लोर्ड हैज ब्लेस्ड द हाउस ऑफ ओबेद इदोम एंड ऑल दैट बिलोंग टू हिम। ओबेद इदोम को बरकत नहीं मिली, जितने उसके संग जुड़े थे, संबंधी, रिश्तेदार, परिवार, पड़ोसी, सबके ऊपर बरकत का बादल उतरता है। जब आप पे बरकत उतरेगी, आपके पड़ोस पे बरकत आ जाएगी, आपके शहर पे बरकत आ जाएगी, आपके मोहल्ले, आपके गांव पे बरकत आ जाएगी। वो बादल उतरेगा बरकत का, इतनी सी थोड़ी सी बरकत थोड़ा देगा यहोवा, यहोवा बरकत का मीं बरसाएगा, बरकत का मेह बरसाएगा यहोवा परमेश्वर। तो क्या लिखा है, सबको बरकत दी बिकॉज ऑफ द आर्क ऑफ गॉड। बरकत कहाँ है? ऐद के सदूक में है। सिर्फ बड़ा मीन बड़ा वो उसमें नहीं है, समझ रहे हैं? इसमें है। इसको ढूंढें, हजूरी को, हजूरी के पीछे भागे, दिन रात भूखे प्यासे रहें, बड़ी भोर को उठ के ढूंढें हजूरी, रात के पैरों में ढूंढें उसकी हजूरी, दिन भर में ये आपका, ये माइंड, आपका हार्ट सोल उसके पीछे लगी रहे, उसके तालेब, उसके मुश्ताक, उसके भूखे रहें हर समय। कोई मैं अपने इधर कोई ख्याल नहीं आने देता संसारिक, जब भी कोई ख्याल उठता है मैं उसको खींच के लाता हूँ, मसीह का गुलाम कर देता हूँ। मेरे ख्वाबों में मैं प्रचार करता हूँ, या कोई एंजल आके मुझे कलाम सिखा रहे होते हैं, या यीशु मसीह की हजूरी में मैं बैठा होता हूँ, या मीटिंगें कर रहा होता हूँ, या मैं कोई आने वाली चीज़ें देखता हूँ अपने ड्रीम्स में, सपनों में भी। मेरे ख्वाब, मेरी ख्वाबगाह भरे हैं खुदा के ऐद के संदूक से और उसकी हजूरी से। आपको भी भरेगा वो ऐसे, लेकिन आपको उसके मुश्ताक, भूखे, प्यासे, खोजी होना है, हालेलुया, तालिब होना है। तो लिखा है, डेविड वेंट एंड ब्रॉट द आर्क ऑफ गॉड फ्रॉम द हाउस ऑफ ओबेद इदोम इन टू द सिटी ऑफ डेविड विद रिजॉइसिंग। नाचते गाते हुए, आपको मालूम है, हम उस पर फिर मनन करेंगे, जश्न मनाते नाचते गाते हुए देखिए ऐसे जाता है यहोवा की हजूरी का ऐद का संदूक। ऐद के संदूक को राजा दाऊद लिए जा रहा है। अब मैं खास बात बता रहा हूँ आपको जो राजा दाऊद ने की, पढ़िए इसका 13 वचन, एंड वेन दोज हु बोर द आर्क ऑफ द लॉर्ड हैड गॉन 6 paces। तो क्या होता था, ये जो, ये देखिए भाइयों बहनों, ये जो याजक लावी ऐसे ऐद के संदूक को लेके जा रहे हैं, ये ऐसे 6 कदम चलते थे, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 6 कदम जब याजक चलते थे, कितने? 6 कदम। ऐद का संदूक सिर्फ 6 कदम जाता था। तो क्या लिखा है, 6 paces ऑक्स एंड अ फैटलिंग, वो एक बैल और एक बछड़े की कुर्बानी देता था राजा दाऊद। 6 कदम, 1 2 3 4 5 6, उसी समय एक बैल और एक बछड़ा। 6 कदम आपको मालूम, 6 कदम कितने होते हैं? हैं, 1 किलोमीटर में 3,000 कदम होते हैं लगभग, 2,500 रख लीजिए, 2,500 डिवाइडेड बाय कितने हो गए, लगभग 800 कुर्बानियाँ 1 किलोमीटर में। 30 किलोमीटर में कितनी कुर्बानियाँ हो गई?
24,000 कुर्बानियां, 24,000 बैल और 24,000 बछड़े, 6 कदम के बाद यहोवा को कुर्बानी दे रहा राजा दाऊद। 6 कदम चलता है ऐद का संदूक, जिसपे सेनाओं का यहोवा, राजाओं का राजा विराजमान है। एक बैल एक बछड़े की कुर्बानी, 6 कदम चलता है, एक बैल एक बछड़े की कुर्बानी। भजन होता है, हालेलुया, जय जयकार होता है, आनंद होता है और यहोवा की स्तुति होती है। राजा दाऊद यहोवा को जानता है। राजा दाऊद 6 6 कदम के बाद कुर्बानियां देता जा रहा है, किसके लिए? यहोवा के लिए। आज आपको मालूम, बहुत सी मिनिस्ट्री दिखावे की है, बहुत सा स्टेज पे जो काम किया जाता है गाने का, प्रचार का, वो लोगों को प्रसन्न करने के लिए है। वो ऐसे लगता है जैसे परफॉर्मेंस दी जा रही है लोगों के लिए। राजा दाऊद कभी लोगों के लिए नहीं किया उसने, उसने यहोवा के लिए। मैं गाता हूँ यहोवा के लिए, मैं ये सेवा कर रहा हूँ यहोवा के लिए कर रहा हूँ। हालेलुया, ये बनावटी काम छोड़िए संसार को इम्प्रेस करने के, यहोवा के लिए। हालेलुया, यदि मैं लोगों को प्रसन्न करने के लिए सेवा करूं कि लोग मेरी मिनिस्ट्री में पैसा बोएं, मेरे को धन दें या संसारिक चीज़ों का लोभ मुझे उनसे हो, तो मेरी सेवकाई विचक्राफ्ट है, जादूगरी है। सेवकाई में ये सेवकाई यहोवा के सामने एक खुशबू है, खुशबू नुमा इनसेंस है, खुशबू नुमा धूप है। हालेलुया, राजा दाऊद 6 कदम के बाद 7वां कदम नहीं चल रहा है। एक बैल की और एक बछड़े की, 24,000 से ज्यादा कुर्बानियां दी राजा दाऊद ने, और क्या कर रहा है? एंड डेविड डांस्ड बिफोर द लॉर्ड विद ऑल हिज माइट। आज लोग बड़ा नाचते हैं, उस नाच में दाऊद वाली बात थोड़ा है। वो तो, अरे दाऊद का डांस अलग है भाई, लोग की समान नाचूंगा, कैसे नाचेगा दाऊद के समान? दाऊद का दिल यहोवा की ओर लगा है, दाऊद का दिल टूटा हुआ है, दाऊद क्रश है अंदर से। दाऊद को मालूम है कि जब पाप किया, अपने पाप को छिपाया, मेरी हड्डियां गल गईं, और उसने अंगीकार कर दिया 51 जबूर में पूरी दुनिया के आगे, हे यहोवा मुझसे अपना रूह ना ले, मेरी हड्डियों को नरोआ कर, देख मैं तो बदी में अपनी माँ की कोख में पैदा हुआ, मुझे माफ कर यहोवा। वो पखंडी नहीं है, बनावटी नहीं है, दिखावटी नहीं है, छिपाता नहीं है कुछ यहोवा से। उसको यहोवा के दिल तक पहुंचने का रास्ता पता है। आपको मालूम राजा दाऊद ने क्या किया भाई और बहनों? राजा दाऊद ने 18 मील का जो रास्ता है, ऐसे जा रहा है राजा दाऊद, काफिला जा रहा है, और ये सेनाओं के यहोवा का जलाली ऐद का संदूक जा रहा है। इसराइली भीड़ पीछे पीछे आ रही, तुरियां फूंकते, नरसंगे फूंकते जा रहे, राजा दाऊद सबसे आगे ईफोद पहन के नाच रहा है, और बहुत सारे जानवर चल रहे हैं, शुद्ध जानवर, और याजक चल रहे हैं, और कुर्बान गा संग संग चल रही है कुर्बानी की जगवेदी। 1 2 3 4 5 6 कदम वहीं रुक जाते हैं, यहोवा को कुर्बानी दी जाती है। आपको मालूम 18 मील की जर्नी, 3 कदम के बाद रुक के कुर्बानी दे रहे हैं, मुझे नहीं मालूम कितने दिन में पूरी हुई। राजा दाऊद को कोई जल्दबाजी नहीं है, राजा दाऊद अपने खुदावंद यहोवा को प्रसन्न करना चाहता है। देखिए मैं वहां से चल के आया 6 कदम, राजा दाऊद 18 मील चल के गया, 30 किलोमीटर, 6 कदम पे कुर्बानी देता गया। पीछे जितना रास्ता है ना, सारा लहू से रंग दिया गया, पीछे लहू लहू का रास्ता है सारा, पीछे लहू की ट्रेल बनी पड़ी है। 18 मील की वाट रास्ता सियोन पर्वत तक लहू से रंगा पड़ा है। राजा दाऊद यहोवा को क्या कह रहा है? राजा दाऊद कह रहा है, यहोवा मेरा अतीत तेरे लहू के नीचे है। आपको मालूम, बहुत से लोग आपके अतीत की बातें करेंगे, कहेंगे जी पास्टर विनोद तो ऐसा था, अरे भाई ये बहन तो ऐसी थी, ये भाई तो ऐसा था, हम तो जानते हैं इसका जीवन तो ऐसा था। भाई और बहनों, उन्हें बताइए आपका अतीत लहू के नीचे है। आपको मालूम वचन में क्या लिखा है? वचन में लिखा है, यहोवा परमेश्वर ने हमारे पाप महासमुंदर की तह में डाल दिए। लोग कहते हैं प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन, दुनिया का सबसे गहरा समुंदर है, 18-20 मील से भी ज़्यादा गहरा है नीचे की ओर। यहोवा परमेश्वर ने आपके पाप वहाँ गाड़े हैं समुंदर की तह में, और समुंदर के किनारे एक बोर्ड लिख के लगा दिया है, बिल बोर्ड, उस पर लिखा है डू नॉट फिश हेयर एनी फर्दर, नो फिशिंग हेयर एनी मोर।
यहोवा ने आपके पाप समुद्र की तह में डाले और वहाँ पे बोर्ड लगाया आप कोई मछलियाँ ना पकड़े यहाँ। कई मूर्ख लोग हैं जो मछलियाँ पकड़ते हैं किसी के अतीत की। राजा दाऊद परमेश्वर से कह रहा है, परमेश्वर देख मैंने मेरा अपना सारा पास्ट अतीत लहू के नीचे ढांक दिया है, अब तू मुझे लहू के द्वारा देख। वो आपको मेमने के खून के द्वारा देखता है, उसने आपका पाप आपका अतीत अपने रक्त के द्वारा धो के मिटा दिया है। हालेलुया हालेलुया। अब आपका कोई अतीत नहीं है, आपका एक ग्लोरियस फ्यूचर है। मसीहों को बहुत गंदी आदत है, मसीह लोग कई लकड़ बग्गे होते हैं। लकड़ बग्गा समझते हैं आप, जो गड़े मुर्दों को निकालता है और डेड बॉडियों को खाता है निकाल के। राजा दाऊद खून की ट्रेल पीछे छोड़ के जा रहा है, लहू की ट्रेल है, और राजा दाऊद ऐद के संदूक के आगे नाच रहा है। हालेलुया। शाम को इसके दूसरे हिस्से पे हम मनन करेंगे, अभी मैं यहीं समाप्त करना चाहता हूँ, प्रार्थना करनी चाहता हूँ। हालेलुया। आपके जो नाम मैं देख रहा हूँ स्क्रीन पे, मैं आपके नाम यहोवा परमेश्वर के आगे इन्वोक करने जा रहा हूँ, प्रार्थना करने जा रहा हूँ। हालेलुया। स्वर्गीय पिता, मैं प्रार्थना करता हूँ दर्शन सिंह के लिए खुदावंद, और इनके बेटे के लिए प्रार्थना करता हूँ, आपका लहू इन पे छिड़कता हूँ विश्वास से। तनुजा सेठ और इनके ख़ानदान के लिए प्रार्थना करता हूँ, आपके लहू की ट्रेल के नीचे इन्हें लेकर आता हूँ। बॉबी आर्ट के लिए, इनके भाई जो पास की ट्रेल के नीचे लेके आता हूँ खुदावंद। मैं भाई कुंदन शाह को आपके खून में छिपाता हूँ, इनके घराने को यीशु मसीह आपके खून की ट्रेल के नीचे लेकर आता हूँ। यीशु मसीह, जसवीर सिंह सुरिंदर को आपके खून के साए के नीचे लेकर आता हूँ, इनके ख़ानदान को आपके खून में छिपाता हूँ। दलजीत सिंह को, इनके परिवार घराने को खुदावंद, इनके लव्ड वन सबको आपके खून के साए के नीचे, आपके लहू की ट्रेल के नीचे छिपाता हूँ। सरवन मसीह को आपके लहू की ट्रेल के नीचे छिपाता हूँ खुदावंद। साहिल को, इनके ख़ानदान को जो पाकिस्तान से, आपके खून की ट्रेल में छिपाता हूँ खुदावंद। भाई रवि प्रकाश गुप्ता को आपके खून की ट्रेल में छिपाता हूँ, आपकी आशीष के साथ इन्हें बांधता हूँ, आपकी वाचा के साथ इनके घराने को बांधता हूँ। रॉबी जॉन को, खास करके खुदावंद इनके पिता को जो आपके दास हैं खुदावंद, मैं प्रार्थना करता हूँ अपने उस दास को अपने लहू में छिपाइए, पास्टर जॉन को खुदावंद अपने खून में छिपाइए, उन्हें स्वस्थ रखिए खुदावंद, और उनके घराने पर अपना हाथ बढ़ाइए। और खुदावंद रॉबी जॉन को, इनके भाई जो इटली में, उनको आपके खून में छिपाता हूँ, आपके लहू की कुदरत साए के नीचे लेकर आता हूँ खुदावंद। मैं कोमल मसीह को दिल्ली से, उनके पति को, बच्चों को, खानदान को आपके खून में छिपाता हूँ, आपके लहू की ट्रेल के नीचे लाता हूँ। लॉर्ड आई ब्लेस डेजी वी एस, मे योर हैंड बी अपॉन हर, मे योर कवनेंटेड ब्लेसिंग कम अपॉन हर इन द माइटी नेम ऑफ जीसस। लॉर्ड आई प्रे इन द नेम ऑफ द लॉर्ड फॉर पास्टर बलदेव राज एंड हिज फैमिली, मे यू ब्लेस पास्टर बलदेव राज एंड हिज हाउस होल्ड। आई प्रे फॉर दानिश फॉर योर ब्लेसिंग एंड आई कवर दिस मैन अंडर द ट्रेल ऑफ द ब्लड ऑफ द लैम। हालेलुया। आई प्रे फॉर लीना डेविडसन, आई प्रे लॉर्ड for her and her husband as they are doctors and work among COVID-19 patient. Lord, your protection will be upon them, your mighty protection will be upon them, you will bless them Lord, and you will draw their children at the foot of the cross. Lord, I pray for the birthing of your purposes in their life, that you may use this couple and their household for your glory. Hallelujah. Lord, I pray for Sunita Guria Kansavar, that your hand be upon her, that your hand be upon her household. I pray in the mighty name of Jesus. I pray for Reema Shamim from Pakistan, that your hand be upon her family in the US, and upon her siblings who are in England, Lord. May your blessing be upon them. I pray, Father, for Sunita Kaur, your daughter, that you bless her, that you energize her, that you put forth your mighty hand upon her, and upon her daughter Raj. May your hand be upon Raj, Lord. May your mighty spirit be upon Raj. Lord, I hide Sunita Kaur and her daughters and her families under the trail of the blood of the Lamb. Even her daughter Angela Droch under the precious blood, the trail of the blood of the Lamb. Hallelujah. We bless you, Jesus. Lord, I pray that you would bless your daughter Devinder Kullar and her husband
Mr. Prem, and their children, Lord. You cover their household under your blood. I plead the blood of the Lamb. I cover them under the trail of the blood of Yahusha HaMashiach. Hallelujah. Hallelujah. I give you glory, Lord. I pray for Manoj Kumar. I bless Manoj Kumar. May he be under the trail of the blood of the Lamb. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Give you praise. Give you praise. Lord, I pray for Brother Raman Khan. I pray for Brother that your blessing will be upon them. Lord, I pray for other prayer requests that people have, Lord. Lord, that those petitions will come before you, that you will answer their petition. Agar koi bhi aur prarthana binti tere logon ke dil mein hai, khudaavan main dua mangta hu, tu khudaavan inki duaon ko, prarthnaon ko swarg se sun aur inki prarthnaon ka uttar de. Khudaavand, sham ko hum fir jab manan kare tere kalam pe, tera rooh tere kalam ki gehraiyon ko khole. Khudaavand, khudaavand ritu behan ko bhi tere lahu mein chhipate hain, tere khoon ki kudrat kholte hain. Ek ek ko barkat de, apne lahu mein chhipa khudaavand, तेरी आशीष से भर. खुदावंद, एक एक को तेरा दीवाना बना, डेस्परेट बना तेरी हजूरी का. हालेलुया. यीशु मसीह, तेरा नाम ऊंचा हो. हम तुझे जलाल देते हैं. यीशु मसीह के मीठे नाम में इस प्रार्थना को हम मांगते हैं. आमीन. हालेलुया. द लॉर्ड ब्लेस यू ऑल. एंड इसी विषय को हम कंटिन्यू करेंगे. जीसस इज अ रेस्ट, उसे भी कंटिन्यू करेंगे, लेकिन दिस सब्जेक्ट वी विल फिनिश एंड देन वी विल टॉक अबाउट द रेस्ट दैट इज इन द लॉर्ड जीसस ऑफ नैजरेथ. प्रभु आप सबको बहुत आशीष दे. सबको जय मसीह की.